भाई बहुत तेज की जुकाम हो रहा है, कोई दवाई सी दे दे। ओ भाई ये तो बेस्ट दवाई लग रही है। अरे पहले इसको अच्छी तरह हिला ले और बाद में फिर पी ले आराम से। ठीक है। भैया पूरा घुमा दिया मो, समझ ही ना आ रहा कहाँ को जाऊं। इंगे तिंगे इंगे तिंगे, किस फंक्शन को ठीक करूं, खुद ही खराब सा लग रहा आज। कोई रहम ना खावे मेरा ऊपर, पहले मुझे हिलावे फिर मेरा ढक्कन खोल देवे। आज मन सा ना कर रहा, मम्मी की याद आ रही। आज जगजीत सिंह के गाने सुनूंगा, जा रहा हूँ मैं।